दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखो। वो देखिए डॉक्टर साहब कैसे भाई खांस को रहा है। कैसे जैसा खांसी कि का आपने बीमारी बताया है। था, मैंने उसको बांध के रखा है। डॉक्टर अब भी किसी बुला तरह के से लेकर सुई के लगा आया दीजिए है। बस। अबे तू टेंशन मत ले, इस बार तो साले को सुई लगा कर रहूंगा। ये मेरे साथ कंपाउंडर है ना, ऐसे ऐसे मरीज को रोज पकड़ता है। चलो भाई। अबे कंपाउंडर पकड़ इसको। इसकी माँ का। हट हट हट। अबे कंपाउंडर पकड़ इसको। साला तुम कौन बात के कंपाउंडर हो? पकड़ो उसको। और अभी तो रुको। डॉक्टर साहब। गाड़ी बाहर।